यहाँ ये दोनों चोर रोड पर कील वाली लकड़ी फेंक देते हैं। तभी रोड पर आदमी जा रहा होता तो कील वाली लकड़ी को देकर गाड़ी रोकर लकड़ी को उठाकर बाहर फेंकने चला जाता है। इस बीच दोनों चोर गाड़ी को रस्सी से बांधकर नहर में फेंक देते हैं। आदमी जब वापस आता तो देखता कि गाड़ी चोरी हो चुकी है। फिर आदमी गाड़ी ढूंढते हुए इस मैकेनिक के पास जाता और कहता, भाई मेरी गाड़ी चोरी हो चुकी है और मेरी गाड़ी की लाइट टूटी है। अगर आपको मेरी गाड़ी कहीं दिखे तो आप मेरे नंबर पर फोन करना। तभी दोनों चोर गाड़ी को नहर से निकालकर स्टार्ट करते तो गाड़ी स्टार्ट नहीं होती। तभी दूसरा चोर कहता, चलो वहाँ पर मैकेनिक है, उससे गाड़ी बनवा लेते हैं और गाड़ी को लेकर फरार हो जाएंगे। फिर दोनों जब मैकेनिक के पास गाड़ी लेकर जाते तो टूटी हुई लाइट को देखकर मैकेनिक सब समझ जाता और गाड़ी के मालिक को फोन कर देता है। थोड़ी देर बाद गाड़ी का मालिक पुलिस लेकर आ जाता। फिर इन दोनों चोर के साथ कुछ ऐसा हुआ जिसे देखकर आप भी चौंक जाओगे। महाबली हनुमान जी का नाम लेकर वीडियो लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लो और कमेंट में जय श्री राम लिख दो। फिर पुलिस इन दोनों चोर को गाड़ी में बांधकर जेल लेकर चली जाती है।